ਸਾਡੀ 16 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਚੋਰੀ ਹੋਈ ਸੀ ਫਗਵਾੜਾ ਪੁਲ ਦੇ نیچے ਉੱਥੇ ਅਸੀਂ ਐਫ ਆਰ ਨੰਬਰ 243 ਰਜਿਸਟਰ ਕੀਤੀ ਸੀ ਚੋਰੀ ਦੀ ਉਹ ਕੋਰੋਲਾ ਗੱਡੀ ਅਸੀਂ ਪਤਾਰੇ ਤੋਂ ਰਿਕਵਰ ਕਰ ਲਈਏ ਉਹਦਾ ਨੰਬਰ PD36 E8090 ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਅਰੈਸਟ ਕੀਤਾ ਜਿਹਨੇ ਗੱਡੀ ਖੋਈ ਹੈ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਇੰਦਰਜੀਤ ਏਲੀਅਸ ਇੰਦਰ ਔਰ ਇਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਕੋਰੋਲਾ ਗੱਡੀ ਨੂੰ ਚੋਰੀ ਕਰਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਉੱਥੇ ਜਲੰਧਰ ਰੂਰਲ ਤੇ ਪਤਾਰਾ ਜਾ ਕੇ ਨਾ ਵਾਪਸ ਇੱਕ ਵਾਰਦਾਤ ਕੀਤੀ ਤਲਨ ਸਿੰਘ ਸਰਦਾਰ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ उत्तने एक गड्डी का शीशा तोड़ के लैपटॉप टैबलेट और कुछ मनी जड़ा है गड्डी कर लिया एफ़आईआर नंबर सिक्सटी नाइन ऑबनिक ट्वेंटी थ्री ए भी फते रजिस्टर हुई है दूजा आ, असी थर्टी एट ग्रैम्स ऑफ हेरोइन रिकवर की थी है फगवाड़ा सिटी से, से। आ, एक बंदा है हरप्रीत सिंह एलिया सी टू तो असी एफ़आईआर मतलब ये उपर की है यदि उपर ऑलरेडी दो बं परचे एन पहले ही रजिस्टर्ड है और ये हैबिचुअल है जोड़ा पैडलर और आप नशा भी करता है और बेचता भी है तीसरी एफ़आईआर ऐसी रजिस्टर की एफ आई आर नंबर एटी सिक्स पब्लिक ट्वेंटी थ्री कल दो ग्रुप ऑफ ना जोड़े यंग मुंडे आपस से लड़े इन्होंने एक दूसरे को सट्टा सुट्टे मारी हैं इस करके असं ना सारियां राउंड अप करके करीब नौ बंदे असी राउंड अप कि इन परचा किया हुआ है एफ आई आर नंबर एटी सिक्स पब्लिक ट्वेंटी थ्री एक सौ साठ पाँच सौ छः और अदर सैक्शनस लगा के सब तो इंपॉर्टेंट गट जी एच हैगी है ये एक बंदा जसवीर सिंह एलिया छोटा असी राउंड अप किया है ये बंदा ना तुम इदा कह सकते हो गैंगस्टर इन मेकिंग इंडिया ये उपर ना तीन सौ सात के कई वार परचे दर्ज हैं पहले भी ये ना इदा के मसलों के इन्वॉल्व रहा है इनू कल अउंड किया है यदि उपर पहले भी चार पर्चे हैं तीन सौ सात के सो सब सबसे इंपोर्टेंट है कि दिस वॉज ऑल डन थ्रू टेक्नीकल इनवैसिगे सबसे इंपोर्टेंट गल जी है कि तीनों चारों टेक्नीकल इनवैसिगे से इनवैसिटीगेट हुई है विद इन आई थिंक ट्वेंटी फोर आवास असी की करोला गड्ढी और ये जो वारदात सबसे इंपॉर्टेंट है ये जोड़ा बंदा आया है इंदर जी ये बैरेन तो आया है इतने बैरेन से क्यों आया बैरेन से ना फेसबुक के थ्रू तो यदि किसी लेडी के नाल रिलेशन हो गए और ये आ गया इसके पास ये स्टार्टेड लिविंग और इसके साथ ही रह के ना इसने ये वारदातें में भी साथ मिल या जिदा भी जो प्लानिंग करके इन्हें वारदात की है ये पाँच साल पहले गया था बहरेन उन्हें तीन महीने पहले लौट किया है बाकी इसका बैकग्राउंड जो है वो चेक करें दौरान इन्वेस्टिगेशन डू इट अब क्या इनवेस्टवाड़ा देखिए फगवाड़ा में ना वी आर डूइंग बहुत सारे एफर्ट कर रहे हैं क्राइम को कंट्रोल करने वास्ते जो ट्रैफिक कर करके काफ़ी इशूज आ रहे थे एक्सीडेंट करके करके अभी ट्रैफिक की भी, भी मुहिम चलाई हुई है ताकि जो एक्सीडेंट हैं लोग पालना करें ट्रैफिक की अननेसेसरी यहाँ वहाँ पार्किंग ना करें धुंध चल रही है शाम के बाद कोहरा शुरू हो जाता है रोड के किनारे तो उसी पार्किंग करके गुडी चले जाओगे तो जोड़ा टू व्हीलर वाला बंदा आ रहा है उन्होंने गड् नहीं दिखती है क्योंकि फॉग लैम्पस कोई ऑन नहीं होंगे तो कई बार बंदे आके ना टकरा जाते हैं एक्सीडेंट हो जाता है कई बार बंदे की अनफोर्चुनेटली डैथ हो जाती है तो ट्रैफिक वास्ते ऑलरेडी मुहिम चला रहे हैं एक दो दिन दो दिन ना अं रिफलैक्टर भी जोड़े हैं वो गड्डियों के पीछे असी लावे तो वी आर डूइंग दैट इसके अलावा जो असी ना फगवाड़े जो भी पी जी जिदा कि के तुम कहें हो कि महेड़ू का कुछ इलाका है जो जितने ना रिपोर्ट्स आती है कि टाइम टाइम तो कुछ कुछ क्राइम हों तो इस करके असी सारे पी जी वालू पिछले दिनों ने मैं हिदायत दी थी कि तुसी सारे ना टेनेंट वेरीफिकेशन कराओ एंड आई मस्ट कॉ कॉन्ग्रेचुलेट फगवाड़ा में जो साढ़े अफसर हैं उन्होंने बड़ी मतलब सिंसीयरली लागू करवाया उत्थे मनियादी की और सारे जिन्हें भी बंदे हैं उन्होंने उन्होंने रिक्वेस्ट की कि तुम आके अपना टेनेंट वेरीफिकेशन कराओ और आई थिंक कितने हफ्ता हूं तक 500 करा सकते हैं वेरीफाई ये दो सी, दो सी दो 500 साडे को एप्लीकेशंस आ चुकी हैं टेनेंट वेरीफिकेशन की और असी पीछे कार्रवाई भी की है जिड़े बंदे जिन्होंने कोई टेनेंट वेरीफिकेशन नहीं कराया 188 के पर्चे भी हमने किए सो वी आर ट्राइंग टू रेगुलेट वो महेड़ू का इलाका है जो थ्रू टेनेंट वेरीफिकेशन और रेगुलर इसके अलावा प्रिवेंटिव एक्शन रेगुलरली असं कर रहे हैं फगवाड़े के एक सौ दस के कलंधरे बना रहे हैं जितने डिफॉल्टर बिल्ड आउट हैं वो अभी बार बार उन्होंने मतलब जिन्ना उन्हों का डोसीयर प्रिवेंटिव एक्शन जो जो हो सकता है पॉसिबल विद इन लीगल परमिट्स वी आर डूइंग पॉमिट देखिए उस टाइम पर मैं पहले भी किया है कि नो बडी इज अलाउड टू ब्रेक लॉ मैं पहले भी किया है और मैं फिर आज कहना कि किसी को भी परमिशन नहीं है कि सड़क पे कोई काम आप कराओ या किसी को सर्व करो लेकर मैं फिर से भी जाके आई मैं पर्चा किया था तो आई हैव ऑलरेडी रिटर्न टू मतलब थ्रू एफ आई आर एक्साइज डिपार्टमेंट को भी जा चुकी इंफॉर्मेशन एंड आई विल फर्दर गेट इन टच विद देम कि uh, अगर ऐसा कोई है कि भाई दे डोंट हैव परमिट और उनके पास परमिशन नहीं है तो रैदर दे शुड टेक परमिशन नहीं तो एक्साइज डिपार्टमेंट कार्रवाई कर सकता है एक्सटी वेरीफाई है ना मैंने अभी चेक कर लेना है आपके थ्रू मेरे को इन्फॉर्मेशन आई है लेट मी सी कौन कर रहा है अगर इस तरह की कोई चीज़ मेरे नॉलेज में आएगी तो एक्शन विल भी टेकन द अग थैंक यू